हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ कि आप सब ठीक ही होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कुछ कमाल के फैक्ट्स जिसे सुनकर आपका एक ही रिएक्शन होगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 5, क्या आप लोग जानते हैं कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में 90% ऑफ द पॉपुलेशन लाई करता है और बाकी के 10% सदर्न हेमिस्फीयर में। फैक्ट नंबर 4, क्या आप लोग जानते हैं कि लॉस एंजलिस में पीपल से ज़्यादा कार्स लाई करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना है, पीपल से ज़्यादा कार्स लाई करते हैं। फैक्ट नंबर 3, क्या आप लोग जानते हैं कि अगर आपका ब्रेन एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर होता तो क्या होता। तो अगर आपका ब्रेन एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर होता सो इट कुड परफॉर्म 38,000 ट्रिलियन ऑपरेशंस पर सेकेंड। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, 38,000 ट्रिलियन ऑपरेशंस पर सेकेंड। फैक्ट नंबर 2, आप लोगों ने किंग टट के बारे में सुना है। ये इजिप्ट के एक राजा हुआ करते थे एक टाइम पे। तो जब उनको उनके टॉम से बाहर निकाला गया तो वहाँ पे एक मिस्टीरियस डैगर मिला। उसको हिंदी में हम लोग कटार कहते हैं। तो तलवार का जो कवर होता है ना, उसको डैगर बोला जाता है। तो इस डैगर को जब बनाया गया था पहले के ज़माने में, तो उसमें मिटियोर के पार्टिकल से बनाया गया था। इसको हम लोग कहते हैं ना, टूटते तारे गिर रहे हैं, उसको बोलते हैं मिटियोर। तो क्या इतने सालों पहले भी कोई ऐसी टेक्नोलॉजी थी कि हम लोग मिटियोर से किसी चीज़ों को बना सके, या फिर हो सकता है कि इसे एलियंस छोड़ कर गए हों। इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग। सो फ्रेंड्स, लेट्स मूव टू द मोस्ट अवेटेड फैक्ट नंबर 1। अगर हम चीता और अपने स्पीड की ट्रैकिंग करें तो ज़्यादा स्पीड किसका होगा। तो हम सब बचपन से यही सोचते आ रहे हैं कि चीता जो है सबसे ज़्यादा तेज़ दौड़ता है और उसे कोई नहीं हरा सकता। ठीक है, तो चीता की स्पीड कितनी होती है, 78 माइल्स पर आवर नियरली। पर हमारी स्नीजिंग की स्पीड कितनी होती है, इट्स 100 माइल्स पर आवर। सो फ्रेंड्स, हमारी स्नीजिंग स्पीड चीता के दौड़ने की स्पीड से भी ज़्यादा आगे है। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो। आई होप यू ऑल लाइक्ड एंड एन्जॉय इट। सो फ्रेंड्स, लाइक, कमेंट, शेयर। वेल फ्रेंड्स, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thanks for watching this video.